तो ये गाइस एंड वेलकम बैक टू अवर न्यू यूट्यूब वीडियो। तो गाइस अभी देखो हम सब कमरे में बैठे हैं एक साथ। और आज तो मैं कल व्लॉग नहीं बना पाया था क्योंकि कल कई काम हो गया था कोर्ट में, वो अभी रास्ते में डिस्कस करेंगे। तो ये देखो मैं भी दिखाता हूँ आपको। तो गाइस ये देखो, ये हमने रिलीज़ कार्ड बनाया है ये कोर्ट से। और ये देखो, तो इसके उससे पुलिस वालों ने गाड़ी छोड़ी वड्डा से, तो कल बहुत टाइम लग गया था तो मैं व्लॉग नहीं बना पाया। तो अभी चलते हैं हम सीधे वड्डा को, और मेरे को आज थोड़ा गाड़ी के टेपेट का काम कराने हैं, तो हम चलते हैं सीधे वड्डा को और सीधे मिलते हैं रास्ते से ही। तो चलते हैं गाइस सीधे। तो गाइस देखो, आज तक यहाँ पर कई जगह सुनी सुनी लगती थी, और आज देखो गाड़ी खड़ी हुई है, और कल धोखे पे लाया था फुल पॉलिश वॉलिश करा के। तो अभी चलते हैं वड्डा को और फिर वहीं से बताता हूँ कल क्या हुआ। और आज मेरे को टेपेट का काम कराना है जैसे कि मैंने आपको बताया, तो चलते हैं सीधे। तो गाइस निकल चुके हैं घर से और अभी घर के बाहर रुके हैं, एक बार संदीप बैठा था। तो अब चलते हैं सीधे, और आज मेरे को जाना है सीधे यामाहा के शोरूम में जाखनी में, क्योंकि जो मेरे ये गाड़ी के साउंड है वो ज़्यादा लाउड हो गई है टेपेट के नटों की वजह से, जो होते हैं वो ढीले हो जाते हैं। तो उनको आज थोड़ा सही कराने हैं, मतलब पूरी गाड़ी खुलेगी और फिर वो उनका काम होगा। तो अरे चलते हैं फटाफट, अभी पहुँचे हैं घर से। नीचे लेके आ दिव्यांशु को, लेके आ दिव्यांशु को, नीचे में बैठा है, लेके आ उसको। तो गाइस भाई लोग भी आ रहे हैं। और गाइस जो मेरी ये वाली लाइट है, ये वाली भी आज मेरे को ऑफ़ करानी है, क्योंकि ये जो लाइट होती है वो होती है जो इसके सेंसर होते हैं गाड़ी के, उनमें कोई प्रॉब्लम होती है तो तब ये लाइट जलती है। तो गाइस अभी पहुंच चुके हैं वड्डा। तो गाइस ये गाड़ी भी मतलब वहीं खड़ी थी पुलिस स्टेशन में, तो इसमें फ्यूल भी मैंने भराया नहीं है तब से, तो अभी पेट्रोल पंप से डालेंगे फ्यूल, वो भी आते टाइम, क्योंकि टैंकी खुलेगी मेरी उसमें, जब गाड़ी खुलेगी मेरी पूरी तो टैंकी को खोलेंगे, तो उसके बाद फ्यूल डालेंगे, पहले नहीं डाल सकते क्योंकि फिर भारी हो जाएगी, लगाने में प्रॉब्लम होगी मैकेनिक को, तो उसके बाद डाल देंगे तेल। तो अभी पहुंचने वाले हैं मुड़कन्ना। कल तक तो ऐसे छोटे मोटे प्लान बन रहे थे, और अब तगड़े तगड़े प्लान बनाने हैं, और डेली ब्लॉग तुम्हारे भाई के आते रहेंगे। और अभी हम पहुंच चुके हैं वड्डा से 1 किलोमीटर आगे, और अभी हमको जाना है जाखनी, यहाँ से 5-6 किलोमीटर अप्रॉक्स होगा, तो हमको थोड़ा जल्दी जाना पड़ेगा। और मिलते हैं थोड़ा सा आगे, तो बने रहिए वीडियो के साथ और चलते हैं। लोग वीडियो देखते हैं और भाई लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो भाई के चैनल को भी फुल सब्सक्राइब करो और शेयर करो, और खाली वीडियो ही देख के चले जाते हैं कई लोग। तो अभी हम पहुंच चुके हैं बरगट्टिया, और जल्दी चलते हैं आराम से अपने सफ़र को बनाते। तो गाइस जो मेरी गाड़ी के अंदर की टाइमिंग चेन होती है वो भी थोड़ी आवाज़ कर रही है, तो उसको भी आज दिखाना है मेरे को पूरा, तभी गाड़ी को पूरा खोलने वाले हैं आज, और फिर उसके बाद चेक करने वाले हैं, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम होती है वो एडजस्टर या जो चेन एडजस्टर होता है अंदर की चेन का, या उससे होती है, या टेपेट के नट होते हैं जो इंजन के ऊपर पे, उनसे होते हैं। अगर वो ढील हो जाते हैं तो तब भी साउंड बढ़ जाती है, तो उनको टाइट करके भी सॉल्व हो जाता है। तो अब वहीं खुल के पता चलेगा क्या हो रहा है करके। तो जल्दी चलते हैं फटाफट। भगाने के लिए बनी नहीं है, पहाड़ में कितनी जो भगाएगा आदमी, ज़्यादा से ज़्यादा 30-40, आगे तो फिर बैंड ही आ। देखो कहाँ रहे हैं, रॉन्ग साइड चलानी आती नहीं है, और अगर हमने ठोक दिया तो पहुँच चुके हैं हम भीड़ में, और हम यहाँ पर से थोड़ा ही है बस।
तो गाइस जहाँ पर मेरा ये वाला वाइज़र अटकता है नीचे पे, तो जब दुकान में मैं डलाने गया दूसरा वाला वाइज़र था, जब इसमें मैंने ये वाला इंस्टॉल कराया जब, तो उनने जब डाला ये वाला वाइज़र, तो उनने जो नीचे का जहाँ पर ये अटकता है उसको तोड़ दिया। तो उसको भी अभी उसमें भी अभी दूसरा लॉक जाता है, तो देखते हैं हो पाता है तो वहीं शोरूम में। आओ। तो गाइस ये मैकेनिक है शोरूम के, इनसे ही काम कराएंगे। तो अभी यहाँ पर वेट करते हैं इनका, और फिर अंदर ही डालते हैं गाड़ी। तो गाइस थोड़ी देर वेट करते हैं उनका, आ रहे हैं, वो नीचे गए हैं, कहीं काम में गए होंगे। तो ये है देखो गाइस सर्विस सेंटर, और ये है शोरूम। ये देखो मैंने भी यहीं से गाड़ी अपनी ली थी। तो गाइस ये दाने आजकल ये भी खोल रखा है नया, यहाँ सारी एसेसरीज़ मिलेंगी गाड़ी से रिलेटेड, KTM की, यामाहा की, जो भी है। और अभी आरिफ दा भी आ गए हैं, ये देखो। और ये गाड़ी लग चुकी है मेरी इधर। तो गाइस अब खुल चुकी है गाड़ी, दिखाता हूँ एक बार। तो देखो अभी चेक हो रही है क्या हुआ है करके। तो गाइस अब हो चुके हैं गाड़ी का काम पूरा, और इसमें ये दिक्कत थी टेपेट की नटों की, जो मैं बता रहा था तुमको। तो अभी गाड़ी लगेगी, इसमें थोड़ा लगेगा टाइम, तो उसके बाद फिर रास्ते में बताता हूँ। तो गाइस अब चलते हैं घर को, क्योंकि यहाँ पर वीडियो बनानी अलाउड नहीं थी, तो मैं बना नहीं पाया। तो अब चलते हैं घर को। और अब मेरे साइलेंसर से भी इतना भयंकर धुआं है, अब गाड़ी धुलानी पड़ेगी। चलो हाँ ठीक है। आधा हाँ बैठ। तो गाइस यहाँ से बहुत भयंकर धुआं आ रहा है, और मेरी प्रॉब्लम भी अब गाड़ी की पूरी सॉल्व हो गई है। जो गाड़ी से पूरी छन वाली आवाज़ थी वो पूरी क्लियर हो गई अब। क्यों? और इसकी प्रॉब्लम यही थी कि इसके टेपेट के नट जो होते हैं वो ढीले हो जाते हैं, और जो इसकी हाउसिंग होती है नीचे इंजन के डब्बे के अंदर, जो बाहर का कवर होता है, डब्बा भी नहीं, जो कवर होता है उसके अंदर जो वो होता है हाउसिंग टाइप की, वो भी थोड़ी ढीली हुई है। तो इनके पास थी नहीं, वो बाद में उसको टाइट करा दी इनने कहीं और से, तो अब वो भी ठीक है। तो बाद में बोल रहे थे कि जब गाड़ी की सर्विसिंग कराएगा तब चेंज करा लेना, उससे ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो अभी चलते हैं एक बार, मेरे को पहले गाड़ी धुलानी पड़ेगी, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा भयंकर धुआं आ रहा है। तो अब आ रहेगा इस गाड़ी चलाने में कहीं मज़ा। अब ऐसा लग रहा है कि कहीं तकनी मक्खन, पहले तो कहीं जाती आवाज़ आने आती थी इससे। तेल भी ख़त्म होने वाला है, तो डलाते हैं एक बार पेट्रोल पंप से। अरे पागल पता नहीं यार, यार 500 रुपये कमा गया यार वही गाँव में। कितने का डाला? 320 हो गया। तो गाइस ये देखो है, हाँ लेके आओ।
तो गाइस मैंने गाड़ी धुलाने के लिए यहाँ पर लगाई है, देखो कासनी में, क्योंकि मेरे को जल्दी धुलानी थी। उसका एक रीज़न है, क्योंकि देखो मेरे जो ये एग्जॉस्ट है यहाँ पर से धुआं आ रहा है, उसका भी एक रीज़न है, क्योंकि जो इंजन ऑयल था उसके ऊपर जड़ गया, तो तभी वो बोले थे कि एक बार धुला लेना। तो मैं धुलाता हूँ, उसके बाद फिर निकलते हैं घर को। और देखो गाइस गाड़ी का लुक कैसा लग रहा है, शीशे में ही मज़ा आ रहा है अब, क्योंकि इसमें बड़ा वाला वाइजर डाल दिया है। और मेरे साथ ये सिंगम जी भी है। तो गाइस देखो अब धुलने लग गई है गाड़ी, और अभी अच्छे से धोते हैं, यहाँ पर शैम्पू वैम्पू लगा के धो देंगे दाई के तगड़ा, और फिर चलते हैं घर को। तो गाइस देखो अभी शैम्पू लग चुका है गाड़ी में, और इसके बाद फिर प्रेशर मारेंगे कहीं तगड़ा वाला। ठीक है ना? Are you all my personal dreams? बैठ तो गए धुल चुकी गाड़ी, Everything you know is in your और mind. अब चलने सीधे घर को। और गोप्रो में थोड़ा चार्ज भी कम है, तो हम जितना हो सकता है उतना शूट कर पाऊँगा। तो गाइस ऐसा और R15 वाले भाई लोगों के साथ भी हो सकता है। इंजन की मतलब जो साउंड होगी वो थोड़ी ज़्यादा आएगी, तो उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। जो टेपेट के नट होते हैं वो ढीले हो जाते हैं, बाद में हो ही जाते हैं ढीले, तो उनको टाइट करने से भी ये साउंड बंद हो जाती है, जैसे अभी मेरी हो गई है। तो मैं सोच रहा था कि इसका इंजन खुल जाएगा करके, ऐसा कुछ नहीं होता है इस गाड़ी में, ऐसे इतनी जल्दी इंजन नहीं खुलता है। तो गाइस चैनल में बने रहिए भाई के, और तगड़े तगड़े ब्लॉग लाते रहूँगा मैं, तगड़ी तगड़ी जगह जाते रहूँगा। तो अभी तक तो मेरे पास गाड़ी नहीं थी, तो मैं कहीं जा नहीं पा रहा था, पर अब मेरे पास गाड़ी है, और मैं अभी कुछ टाइम बाद मुंशियारी भी जाने वाला हूँ, और उससे भी तगड़ी उससे पहले, जब तक नहीं जाऊँगा उससे पहले और जगह जाऊँगा कहीं तगड़ी। आज तो पूरा दिन ही लग गया गाइस, मतलब वहाँ शोरूम में, क्योंकि जो मैकेनिक थे उनकी भी थोड़ी प्रॉब्लम ख़राब ही चल रही थी आज, तो थोड़ा तभी वो देर कर रहे थे आज काम करने में, वरना वो कर ही देते हैं जल्दी। पहुँच चुके हैं हम बरकट्या, और यहाँ पर से हमारे घर की दूरी है 1.5 किलोमीटर, तो जल्दी चलते हैं। और इधर की रोड भी देखो भाई, देख सकते हो पहले तो कितनी बेकार थी, आजकल कितनी मस्त बन गई है, और ऐसी पूरी रोड वड्डा तक की पूरी ऐसे ही है। तो गाइस हम पहुंच चुके हैं वड्डा, और मेरे को अभी गाड़ी का इंश्योरेंस भी बनाना था, मतलब रिन्यू कराना था। बना तो पहले से होता है 5 साल का, तो हर साल रिन्यू कराना पड़ता है। तो आज इतना टाइम लग गया कि मैं उसको रिन्यू भी नहीं करा पाया, और मैं वो जो कागज़ होता है इंश्योरेंस को भी घर में भूल गया था, तो उसको कल कराएंगे। आज के लिए इतना ही, टेक केयर, गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।